अच्छा, मेरा नाश्ता आ गया है। अच्छा, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ मैंने क्या क्या मंगाया। ज़्यादा कुछ नहीं मंगाया क्योंकि सफ़र में हमेशा नाश्ता लाइट ही किया करें। तो मैंने एक अदद पानी की बोतल और एक पराठा और एक अंडा आमलेट। भाई मैं तो अंडा ही बोलूँगा, मैं अंग्रेज़ी मुझे नहीं आती, ना मैं अंग्रेज़ बनना चाहता हूँ। तो अंडा हाफ़ फ्राई और पराठा पानी की बोतल, तो ये चीज़ें नाश्ता करते हैं और टेस्ट करते हैं इनका नाश्ता कैसा है। सुना तो बहुत है, तो आज खाने का भी मौका मिल गया, तो चेक भी करते हैं। नमक नमक डालना मैं भूल गया, नमक। बाकी टेस्ट तो अच्छा है। पराठा बड़ा अच्छा है, सॉफ्ट सॉफ्ट है, मज़ा आ रहा है। और